खत्म, बेकार है भैया, हम तो टूट बाय बाय, गए। टाटा। आईफोन का डालने वाला दर्द मोहब्बत का लव लेटर, इसके अंदर से निकला लव लेटर। कितना बेचैन हो के तुमसे मिला। और सबसे यूनिक चीज है, पता नहीं क्या इस बॉक्स में, लगता है झंडू बाम नहीं ना भर के दे दिए हैं सर। तो इसको भी हम चेक कर लेते हैं, इसमें क्या है। ग्रीन लाइट, इसका मतलब हमारी माइक हमारे फोन से कनेक्ट हो चुकी है।